conference room with the window open, and it's Best pretty place to echoey. record audio, yet with enhanced speech, all of the background noise and echo. तो हेलो ऑल पर्सन्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। तो आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं साउंड इफेक्ट के ऊपर पर। जैसे कि आप जानते हैं हर वीडियो की जान होती है साउंड, तो आज की वीडियो हम साउंड के रिलेटेड बनाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब भी मस्ट कर दीजिए और लाइक भी मस्ट कर दीजिए। चलें वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले आपको गूगल पर आकर लिखना है एडोबी पॉडकास्ट। जैसे ही आप एडोबी पॉडकास्ट लिखेंगे, फर्स्ट लिंक आ जाएगी, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके पास ऑप्शन आ जाएंगे 3 गाने, तो आप इस फर्स्ट पर क्लिक कर देना है साउंड इनहेंस वाले पर, और आप इसको डीपली चेक भी कर सकते हैं। Conference room with the window open, and it's pretty echoey. Place to record audio. को अच्छा करता है, बल्कि पीछे के बैकग्राउंड पे वॉइस भी रिमूव कर देता है। बहुत ही बेहतरीन टूल है, आप इसको विजिट करें और चेक करें और हमारे चैनल को मस्ट वॉच करें।